بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ السلام علیکم عاشقانِ خواجہ غریب نماز، آپ سب کو حضور غریب نماز کی حاضری مبارک ہو۔ تو کیسے ہو آپ لوگ؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ تو آئیے آج پہلے آپ کو درگاہ شریف کے باہر کا ماحول دکھا رہا ہوں۔ یہ درگاہ بازار کی ماحول دیکھ لیجئے، درگاہ شریف کے باہر دیکھیے آج یہاں پر کتنا زائرین ہے، دیکھ سکتے ہو آپ۔ جی یہ درگاہ بازار کی استھتی آج کا دیکھ سکتے ہو آپ۔ آج ہے سٹرڈے یعنی شنیچر، سبحان اللہ۔ یہ دیکھیے درگاہ بازار سے مین گیٹ، باہر سے اندر داخل ہونے کا، دیکھیے زیارت کیجیے۔ اور آج درگاہ شریف کے باہر کتنا زائرین ہے آپ دیکھ لیجیے۔ چلیے آپ کو اسی گیٹ سے اندر لے چلیں گے، اور اندر کی بھی آج کیا پوزیشن ہے، کیا استھتی ہے، کتنا زائرین ہے اندر دکھائیں گے آپ کو۔ بنا رہیے ویڈیو میں، ویڈیو پورا دیکھیے اور اس ویڈیو کو آگے سے آگے شیئر کیجیے تاکہ عام جن لوگوں تک پہنچے درگاہ شریف، ان کو بھی زیارت ہو جائے آپ کے ذریعہ سے، اور ماحول کیا چل رہا درگاہ شریف کا وہ بھی ان کو جانکاری مل سکے آپ کے ذریعہ سے۔ جی امید کرتا ہوں آپ اس ویڈیو کو آگے جا کے شیئر کریں گے انشاءاللہ، اور بھی عام جن لوگوں تک پہنچاؤ گے، ان کو بھی درگاہ شریف زیارت ہو جائیں گے۔ تو ماشاءاللہ آج بھی اچھا خاصا زائرین ہے، یعنی بھیڑ بھاڑ ہے، دیکھ سکتے ہو۔ کل جمعے کا دن تھا، ایسے جمعرات جمعے کے دن یہاں پر اجمیر شریف میں پبلک بڑھ جاتا ہے، زائرین زیادہ آ جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ آج شنیچر کا دن ہے، آج بھی اچھا خاصا زائرین ہے، دیکھ سکتے ہو۔ جتنا زائرین یہاں سے واپسی گیا اس سے دوگنا آ بھی گیا۔ یہ منظر ہے، آئیے ڈھائی دن کے جھوپڑا تارا گڑھ جانے والا راستہ کا منظر بھی دیکھ لیجیے آپ۔ اور ادھر دیکھیں نالا بازار کی منظر، یعنی ریلوے اسٹیشن سے آنے کا راستہ جو ہے اس کا بھی منظر دیکھ لیجیے۔ چلیے مین گیٹ سے بھی آپ کو اندر لے کے چلتے ہیں، اور اندر کی بھی استھتی دیکھیں گے، اندر کا بھی منظر کیسے وہ بھی دیکھیں گے انشاءاللہ۔ دیکھیے میں مین گیٹ سے اندر آیا ہوں، کسی کا کوئی روک ٹوک نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے۔ یہ اندر آتی پھول کی دکان ہے، مین گیٹ سے اندر داخل ہوتے دو دو پھول کی دکان، ایک پھول کی دکان ہے اور ایک پھول کی دکان یہ دیکھ سکتے ہو، اور یہ ہے نوبت خانہ کی گیٹ۔ دیکھیے پہلے یہ گیٹ مین گیٹ ہوا کرتا تھا، ابھی بلند دروازے کے سامنے کا منظر دیکھ لیجیے۔ ماشاء اللہ آج بھی اچھا خاصا جاری ہے، یہ بلند دروازہ یہاں سے دیکھ نہیں رہا، اوپر تیرپل لگایا یعنی شامیانہ لگایا ہے۔ آئیے یہاں سے یہ اکباری مسجد دیکھ لیجیے، دیکھیے یہ ہے اکباری مسجد، اور ادھر یہ دیکھیے باہر سے آنے جانے کا دو نمبر گیٹ، دو نمبر گیٹ کا منظر دیکھ لیجیے۔ آئیے ابھی آپ کو تاجیہ شریف کے سامنے چلتا ہوں، بلند دروازہ کے نیچے جو تاجیہ شریف تیاری کی جا رہا ہے وہ تاجیہ شریف بھی زیارت کیجیے۔ سبحان اللہ یہ دیکھیے تاجیہ شریف زیارت کیجیے، ماشاء اللہ دیکھیے کتنا تیاری ہوا ہے، سبحان اللہ۔ چلیے آگے لے چلتے آپ کو، یہ دیکھیے بلند دروازہ کے نیچے کا چہل پہل، ماشاء اللہ دیکھ سکتے ہو۔ یہ دیکھیے چھوٹی دیگ، چھوٹی دیگ کے اوپر کا منظر دیکھیے، کوئی زائرین دیکھ ہی نہیں رہا جو زیارت کر کے آ رہا ہے ایک کا دکا۔ یہاں سے ایک گنبد شریف دیکھیے، ماشاء اللہ سبحان اللہ۔ آج کا بھی موسم بہت بڑھیا ہے، بارش کی وجہ سے موسم ہے، مگر بارش نہیں ہے، یہاں پہ بارش کم ہوتا ہے، اجمیر میں بارش بہت ہی کم ہوتا ہے، بارش کا موسم بنا رکھا ہے، دھوپ نہیں ہے، بارش نہیں ہے، ماشاء اللہ موسم بہت ہی اچھا ہے، ٹھنڈا موسم ہے۔ اور ادھر یہ دیکھیے بڑی دیگ، اور یہ دیکھیے دونوں دیگ کا بیچ کا منظر دیکھیے، دونوں دیگ کا کتنا بیچ میں کتنا پبلک ہے دیکھ لیجیے، ماشاء اللہ خاصا خاص پبلک ہو رہا ہے، ماشاء اللہ۔ بقرعید کے بعد دھیرے دھیرے انشاءاللہ درگاہ شریف کے اندر پبلک بڑھتے ہی جا رہا ہے، زائرین آ رہا ہے دور دور سے زیارت کے لیے، ماشاء اللہ۔
ये देखिए बाहर से आने जाने का 3 नंबर गेट लंगरखाना गेट। लंगरखाना गेट से अंदर आते ही वजू खाना आ जाता है। देखिए ये सब भाई लोग मशक डालता है। अरे वजू खाना की मंजर देख लीजिए, ये वजू खाना की मंजर है। चलिए आगे ले चलते हैं आपको। माशाल्लाह आज भी पब्लिक बहुत ही है दरगाह शरीफ के अंदर, अच्छा रौनक है। ये देखिए शंदली मस्जिद, शंदली मैथिली छात्र थे अम्मा जंग दरबार शरीफ जियारत कीजिए पीछे की तरफ से, फिर आगे भी ले चलेंगे। और ये देखिए शंदली मस्जिद के अंदर की मंजर आज कैसा है। चलिए आता है नूर की तरफ ले चलता हूँ आपको लेकर। माशाल्लाह यहाँ पर भी फूल की दुकान में अच्छा खासा जारी नहीं, भीड़ देखिए सब फूल खरीद रहे हैं, चादर खरीद रहे हैं जो अंदर जाके पेश करेंगे। ये देखिए एक बड़ी चादर ले लिया है, ये भी अंदर जाके चढ़ाएंगे पेश करेंगे इंशाल्लाह। जो भी इंतजार लेके आया वो पूरा करेंगे दरगाह शरीफ के अंदर। ईद गादिर का महफिल कल हुआ था आतानूर में इंशाल्लाह। आइए अभी आतानूर से पहले गुम्बद शरीफ देखिए माशाल्लाह, ज़ियारत कीजिए दुआ मांग लीजिए बाबा से। और ये देखिए आतानूर का मंजर आज आतानूर में इसी वक्त कितना ज़ायरीन है देख लीजिए आप, कितना पब्लिक है। और कल बाद आसर आता है उनपे महफिल शमा हुई थी, तो महफिल शमा आपको मिलेंगे पाएगा में खाजा अजमेरी चैनल पे देखने के लिए मिलेंगे आपको। वो मेरा पीर सैयद बाबा वाले स्थित साहब का चैनल है, उन चैनल में ये आता है उनपे कल क्या क्या प्रोग्राम हुआ था, क्या क्या महफिल हुआ था, कैसे महफिल शमा हुआ था पूरा दिखाएंगे उसमें। चाहे तो आप सर्च करके देख सकते हो पाएगा में खाजा अजमेरी चैनल के नाम से, ठीक है। तो आइए अभी आता है नूर से आस्था सिर्फ जियारत कीजिए जहाँ पर चादर फूल पेश होता है माशाल्लाह, जियारत कीजिए दुआएं मांगे और देखिए आज की मंजर कैसे है सुभान अल्लाह। आज के भी कतार लंबा है देख सकते हो, लंबा चौड़ा कतार है आतानूर में। ये मेन गेट है, बड़ी गेट है आतानूर आस्था सबके अंदर जाने का। चलिए आगे ले चलते हैं। आस्था सब के अंदर जाने के लिए आतानूर में हमेशा लंबा चौड़ा कतार होता है, लंबा चौड़ा लाइन होता है, क्योंकि ये मेन गेट है, बड़ी गेट है, इस गेट से कोई रोक टोक नहीं है। देखिए आता है खड़ा कर कुछ लोग दुआएं मांग रहा आस्था शरीफ की तरफ निगाह करके, देखिए। और यहाँ पे आज कवाली भी गा रहा लोग, और मंजर कैसे कैसे लोग कुरान शरीफ पढ़ रहा है देख सकते हो आज यहाँ पर कितना जारी है माशाल्लाह। देखिए ये गरीब नवाज के दरबार शरीफ में सभी आते हैं, सभी फैज पाते हैं माशाल्लाह। ये दरबार है जी, यहाँ से किसी को कोई परेशानी नहीं होता, यहाँ से सबको परेशानी दूर होता है। और ये देखिए पाइथी में लेके आए, पाइथी का मंजर आज देख लीजिए, पाइथी में कितना जारी है। ये कैसे लोग दुआएं मांग रहे हैं, और पाइथी में कैसे चाल पाल है कितना जारी है देख लीजिए। आइए पाइथी से गुम्बद शरीफ की ज़ियारत कीजिए सुभान अल्लाह। ज़ियारत कीजिए, दुआ मांग लीजिए बाबा के दरबार से, जो मांगना है मांगे इसी दरबार से आपको मिलेंगे बेशक। चलिए आगे चलते हैं, आगे कभी मंजर देख लीजिए। आज भी पाइथी में कबाली हो रहा, पाइथी में कबाली हो रहा, और यहाँ का मंजर बहुत ही अच्छा है। आज बहुत सारा जारी यहाँ पर बैठे हुए कबाली सुन रहा है देख सकते हो, ये देखिए माशाल्लाह कबाली का धूम मचा हुआ, सब कवाली सुन रहे हैं। आई चलिए अभी पाइथी गेट पे ले चलते हैं, पाइथी गेट से आप रास्ता से दिखाएंगे, देखिए ज़ियारत कीजिए दुआएं मांग लीजिए। आइए ये देखिए पाइथी से रास्ता से जहाँ पर कदम उसी होता है,
देखिए माशाल्लाह क्या मंजर है पायती में, जहाँ पर कदम उसी होता है आस्थाना शरीफ में। ये मैं जूम करके दिखा रहा हूँ, चलिए आगे ले चलते, आगे का गेट भी आपको दिखाएंगे। ये देखिए आस्था से करना जाने का 3 नंबर गेट VIP गेट है, यहाँ से ये खुदा में हजरत के साथ जा सकता है इस गेट से। देखिए आइए यहाँ से गुम्बद से भी ज़ियारत की दुआ मांग लीजिए। सुभान अल्लाह, ये देखिए आस्था से 3 नंबर गेट अंदर जाने का, देखिए ज़ियारत की दुआ मांग लीजिए। और यहाँ पर एक छोटी सी मज़ार देख रहा है, ये शबाली बाबा की मज़ार है। जे इन्होंने दरगाह शरीफ की बाहर सवाल लगाते थे, तो उनको भी थोड़ी सी मज़ार बनावा बाबा के चौकट में, देख सकते क्या नसीब वाला है अभी। चलिए आगे ले चलते, आपको आगे का भी मंजर देखते रहिए आप। तो चलिए अभी आपको ले चलता हूँ जन्नती दरवाजा के सामने, जन्नती दरवाजा भी ज़ियारत कीजिए। और देखिए आज जन्नती दरवाजा के सामने के भी मंजर कैसा है, कितना ज़रीन यहाँ पर है, कैसे लोग जन्नती दरवाजा ज़ियारत कर रहा है। देखिए सुभान अल्लाह, ये देखिए जन्नती दरवाजा ज़ियारत कीजिए, और देखिए आज कैसे लोग ज़ियारत कर रहे हैं पर जन्नती दरवाजा में, माशाल्लाह ये देखिए। और आप भी ज़ियारत कीजिए, सुभान अल्लाह। ये देखिए जो भी आ रहा जन्नती दरवाजा चूम रहा है, और जिनका मन्नत की डोरा बांधना है वो मन्नत की डोरा बांध रहा है। तो आइए अब ये देखिए शाहजहानी मस्जिद के अंदर का मंजर, माशाल्लाह शाहजहानी मस्जिद के अंदर भी कितने ज़ायरीन है आज। देखिए यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन मंजर है, यहाँ पर जो लोग अपना अपना मोबाइल में सेल्फी ले रहा है, कोई दुआएं मांग रहा है, गरीब नवाज की गुम्बद की तरफ निगाह करके माशाल्लाह देख सकते हो, कोई नमाज कलाम पढ़ रहा है मस्जिद के ऊपर, सुभान अल्लाह। अभी आज बारिश नहीं है, मगर बारिश की वजह से मौसम बना है, बहुत अच्छा ठंडा मौसम है, सुभान अल्लाह बेहतरीन। और ऐसे अजमेर शहर में बारिश भी बहुत कम होती है, ना कि बराबर है। और ये देखिए शाहजहानी मस्जिद के अंदर से गुम्बद शरीफ, देखिए ज़ियारत कीजिए, दुआएं मांग लीजिए। अभी आपको यहाँ से सीधा ले चलेंगे आस्था शरीफ पे 4 नंबर गेट के सामने, जिस गेट से आप ज़ियारत करके बाहर आते हैं उस गेट को ज़ियारत करवाएंगे, फिर आगे चलेंगे। चलिए जन्नती माफ़ कीजिएगा, 4 नंबर गेट के सामने चलता हूँ आस्था शरीफ के। सुभान अल्लाह, तो ये देखिए आस्था शरीफ के 4 नंबर गेट, इस गेट से आप ज़ियारत करके बाहर आते हैं, इस गेट को भी देख लीजिए, ज़ियारत कीजिए, दुआएं मांगिए। और देखिए आज कितना ज़ायरीन आ रहा है ज़ियारत करके बाहर। देख लिया आपने ज़ियारत किया, चलिए आगे चलते हैं बाबा फरीदचक के चिल्ला शरीफ के सामने, बाबा फरीदचक के चिल्ला शरीफ भी ज़ियारत कीजिए, सुभान अल्लाह। तो ये है बाबा फरीद साहब के चिल्ला शरीफ, ज़ियारत कीजिए, दुआ मांग लीजिए। और मुहर्रम के 4 तारीख को ये चिल्ला खोलता है, नीचे जाके ज़ियारत होता है, वो भी आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह जब खुलेंगे, देख लीजिए ज़ियारत कीजिए, दुआ मांग लीजिए। और इधर ये देखिए अम्मदन के दरबार शरीफ, इधर से मशक ढला जाता है। तो आज की वीडियो में हम यहीं तक फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक दे दीजिए हमें इजाज़त। आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, सतर्क रहिए। जय हिंद, जय भारत, अस्सलाम वालेकुम। आप सबको हुजूर गरीब नवाज की हाजिरी बहुत बहुत मुबारक हो।